अब यहाँ पे ये सवाल आता है कि क्या इन चीज़ों से आपके बाल सफ़ेद होने का कोई लिंक है या नहीं है? क्या केरा और बलगम की वजह से आपका हाफजा कमज़ोर हो सकता है या नहीं हो सकता? ये दो ऐसे कॉमन सवाल हैं जिसके ऊपर हम बेस्ड ऑन साइंस गुफ्तगू करेंगे। एक तो ये है कि केरा मुसलसल रहने की वजह से या बार बार आपके गले में बलगम आने की वजह से लोगों की, आम आदमी का ये ख्याल है कि ये दिमाग से चूंकि निकलता है तो इस वजह से दिमागी कमज़ोरी होगी और बाल सफ़ेद हो गए। तो ये बेसिकली एक मिथ है, इसको हम रियलिटी नहीं कह सकते। हाँ, किसी सूरत अगर ये देखें तो 30% ये चांस ज़रूर होते हैं कि जब आपको कोई इन्फेक्शन हो गया, आपने उसका ट्रीटमेंट ना किया तो आपकी इम्यूनिटी जो है वो वीक होती है और आप अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करने के लिए वो आप देसी टोटकों के ज़रिए खुराक का बेहतर करते हैं। यानी आप ये समझते हैं कि आपने भुने हुए चने ले लिए या खसखस ले ली, मिश्री का इस्तेमाल कर लिया, चारों मगज़ ले लिए, बादाम ले लिए, या इस तरह की मल्टीपल चीज़ें लेके आपने अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करने की कोशिश की। या फिर वो मल्टीविटामिन या मल्टीविटामिन के साथ साथ आपको फूड सप्लीमेंट, नर्व टॉनिक वगैरह लेके भी आपने अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करना होता है ताकि जो प्रॉब्लम्स आपकी बॉडी में आ रही है आपकी इम्यूनिटी जो है उसके अगेंस्ट काम करे और आपका वो मसला जो है वो रिजॉल्व हो जाए। अब जब आपको दिमागी कमज़ोरी होती है तो बेसिक रीज़न यही होती है क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर शॉर्टेज होती है मिनरल्स की, विटामिन्स की। तो वो आप थ्रू डाइट कर लें या थ्रू मेडिकेशन कर लें, ये दोनों सूरतों में की जा सकती है। अब अगर बाल सफ़ेद हो गए हैं तो क्या केरा रुकने के बाद वो बराबर जो है वो दोबारा बाल आपके ब्लैक हो सकते हैं या नहीं हो सकते? देखें, जब आपके बाल सफ़ेद हुए हो सकता है कि आपकी बॉडी के अंदर मिनरल्स की कमी हो, डिहाइड्रेशन हो, बॉडी के अंदर कैल्शियम की कमी हो, जिंक फास्फोरस की कमी हो, कैल्शियम की कमी हो, विटामिन डी की कमी हो। तो जैसे आपने अपना डाइट पैटर्न बेहतर किया, खुराक बेहतर की, केरा आपका ठीक हो गया, रेशा बनना कम हो गया, गला, नाक, कान, गला बिल्कुल प्रॉपर काम करना शुरू कर दिया, तो मे भी हो सकता है कि आने वाले चंद महीनों में आपके जो बाल सफ़ेद निकल चुके थे वो ऊपर वाले तो ब्लैक नहीं हो सकते, लेकिन जो नीचे से रूट से आ रहे होंगे दोबारा, तो मे भी हो सकता है कि आपकी जो मल्टीविटामिन लेने से, आपकी खुराक बेहतर करने की वजह से वो आपके मसाइल हल हो जाएं। अब हम आते हैं हाफजा कमज़ोर होने की वजह। ऐसे बच्चे जो आपके नर्सरी प्रेप से लेके या वो कुरान पाक हिफ्ज़ करने वाले बच्चे होते हैं, उनमें अगर हाफजा कमज़ोर रहता है तो उसकी वजूहात क्या होती हैं? हाफजा कमज़ोर होने की वजह कुछ लोगों के गिर्द ये है कि वो समझते हैं कि दिमागी कमज़ोरी है, गला ख़राब रहता है, केरा है, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि एक मिथ है लोगों की। लेकिन हाफजे को तेज़ करने के लिए आपको, चूँकि जब आपका बच्चा छोटा होता है वो एक छोटी क्लास में जाता है, इसी तरह आपका बच्चे को प्रॉपर खाने की तरफ इन्वॉल्व ना करना, उसको प्रॉपर जो है वो ब्रेकफास्ट सही तरीके से ना देना, प्रॉपर उसको खाना ऑन द टाइम ना देना, बच्चे की फिजिकल एक्टिविटी में बच्चे को एंगेज ना करना, और बच्चे का जो है मूड जब चेंज हो रहा होता है, सारी बात है, जब वो घर के माहौल से निकल के स्कूल के माहौल में जाता है तो उसकी थॉट्स भी चेंज होती हैं, उसकी मेंटल मूवमेंट भी चेंज होती है, उसकी फिजिकल एक्टिविटी भी और तरह की हो जाती है। फिर घर का जो माहौल होता है वो अगर उसके साथ प्रॉपरली एडजस्ट नहीं होता या बच्चे की प्रॉपर डाइट का ख्याल नहीं रखते, उसका सोना प्रॉपर नहीं होता, तो इस सूरत में आपकी जो है वो दिमागी कमज़ोरी यानी हाफजा कमज़ोर हो सकता है। अब जब हाफजा कमज़ोर हो गया, अब माएँ हमारे क्लिनिकल ट्रायल में आती हैं, वो कहती हैं बच्चे को कोई ताकत का सिरप लिख दें ताकि इसका हाफजा तेज़ हो जाए। तो हम फिर ये उनको कहते हैं कि हाफजा जो है वो तेज़ करने का जो तरीका है वो ताकत के सिरप से नहीं आएगा, वो प्रॉपर हमें डाइट की तरफ जाना पड़ेगा और प्रॉपर तरीके के ऊपर इसकी लाइफ मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी। तो तब जाके जो बच्चा है उसकी सेहत भी अच्छी होगी और उसका दिमाग भी अच्छा होगा।